فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وصل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني والقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك ونحر إن شانئك هو الأبتر صلوات سورة مبارک کوثر اللہ کے بنائے ہوئوں میں اور بندوں کے بنائے ہوئوں میں فرق ہے. بندے جب بناتے ہیں تو اپنے جیسا بناتے ہیں اور جب خالق بناتا ہے تو اپنی صفات کا مظہر بناتا ہے. بندوں کے کام اور اللہ کے کاموں میں بڑا فرق ہے. اللہ کے کام بھی نرالے ہیں. خانہ کعبہ کو ڈھہنے کے لیے ہاتھیوں کا لشکر آیا تھا نا. اللہ اگر ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی بھیج دیتا تو گویا ان کی طاقت کو تسلیم کر لیتا. اللہ نے ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی نہیں بھیجا. اتنا چھوٹا سا پرندہ جو آپ کی میری مٹھی میں آ جائے ابابیل, ایک معمولی چھوٹا سا پرندہ. اتنا چھوٹا پرندہ اس کی چونچ کتنی بڑی ہوگی, اس میں کنکر کتنا بڑا ہوگا, ہاتھی کی کھال کتنی موٹی ہے. مگر اللہ اعلان کر رہا ہے وارسل علیہم طائرن ابابیل, ہم نے ہاتھیوں کے لشکر پر ایک طیر بھیجا جسے ابابیل کہتے ہیں. اور جب انہوں نے کنکر پھینکنا شروع کیا نا تو ایک کنکر بھی خطا نہیں گیا, اس لیے کہ یہ بھیجا ہوا پرندہ تھا. اور کرایا پرندہ بھیجا ہوا ہو تو غلطی نہیں کرتا, نبی بھیجا ہوا, محمد بھیجا ہوا غلطی. اللہ کا کام دیکھیں کتنا نرالا ہے. ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی نہیں, پرندہ, معمولی سا پرندہ. اچھا, میں نے اپنے ایک بزرگ سے سنا, انہوں نے کہا کہ یہ امام رضا سے انہوں نے حدیث دیکھی ہے. میں نے حدیث نہیں دیکھی لیکن میں نے بزرگ سے سنا ہے کہ جب یہ پرندے, یہ ابابیل کا لشکر, یہ پرندے کنکر پھینک رہے تھے تو جبریل نازل ہوئے اور ایک پرندے سے کہا کہ تم اپنے کنکر کو بچا کے رکھو. اور وہ پہاڑوں میں ایک جگہ گھونسلہ بنا کر رہنے لگا یہاں تک کہ دوسری وحی آئے. اور جب غدیر کے میدان میں علی کے مخالف نے کہا
कर रहे हैं। साला साइल बेअजाब वाक़े, एक साइल ने अजाब मांगा और अजाब आया। अच्छा, आपकी तवज्जुहात भरपूर है, मुल्तान का मुंतखब मजमा है, सालाना कदीमी मजलिस अज़ा है। मेरे बुजुर्ग सीनियर उस्ताद, एक ऐसी शख्सियत के जिनको मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ, मेरे लिए सआदतमंदी है कि वो मुझे सुन रहे हैं। जनाब अल्लामा मोहम्मद अब्बास कुमी साहब, इनका इनकी खिदमात और इनकी आज़ादारी के हवाले से जो इनकी तारीख है वो आप सब मुझसे बेहतर जानते हैं। तो मैं एक जुमला कहता हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, कि वो जो अजाब मांग रहा था ना मौला अली का मुखालिफ, कुरान तो ये कह रहा है कि माकाना युअज़्ज़िबुहुम वअन्ता फ़ीहिम, हम इन पर अजाब नहीं नाजिल करेंगे इसलिए कि ऐ मेरे हबीब तुम इनके दरमियान रहते हो। यानी अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया पर अजाब नाजिल नहीं करता इसलिए कि सरकार दरमियान में है। मगर गदीर में एक कंकर उतरा, एक अजाब आया, एक साइल ने अजाब मांगा और अजाब आया। या अल्लाह ये इस्तस्ना कैसा है? जवाब सिर्फ इतना ही आएगा, अली का दुश्मन ऐसा है कि ये नबी मुकर्रम के होते हुए भी अजाब से बच नहीं सकता। चमन चमन गली गली, अली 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 अली, नगर नगर गली गली, माशा अली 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 अली, दम दम अली अली, हर दम अली अली, नारा हैदरी गाली गाली गाली। अल्लाह अल्लाह के कामों में और बंदों के कामों में फ़र्क है। उसने हाथियों के लश्कर को भागने पर मजबूर किया इन मामूली परिंदों के ज़रिए। सरकार दो जहाँ जब हिजरत फरमा रहे हैं तो सरकार गार में हैं और ये पैरों के निशान देखते हुए गार के दहाने तक पहुँच गए। अच्छा, वैसे काम भी इनका यही था, तो जब पहुँचे गार के दहाने पर तो पैर बता रहे हैं कि ये अंदर गए हैं, निशान बता रहे हैं कि सरकार अंदर गए हैं, लेकिन गार के दहाने पर मकड़ी ने जाला तना हुआ है, कबूतरी ने अंडे दिए हुए हैं जी। आसार बता रहे हैं कि सरकार अंदर है जी, मकड़ी का जाला बता रहा है कि अंदर नहीं है। आहवाने बुयूत है, कुरान कह रहा है नाजुक तरीन घर है, एक फूंक से टूट जाता है। इतना बड़ा जाला बना हुआ है, ये अंदर चले गए तो जाला नहीं होना चाहिए था, पैर बता रहे हैं कि अंदर गए हैं, निशान बता रहे हैं कि अंदर गए हैं, जाला बता रहा है कि अंदर नहीं गए। मैं अब आपसे सवाल कर रहा हूं, नबी गार में हैं, अल्लाह एहतमाम कर रहा है नहीं है? नबी बिस्तर पर नहीं है, अल्लाह एहतमाम कर रहा है? और कर रहे हैं आप हजरात? नबी गार में है, अल्लाह एहतमाम कर रहा है नहीं है? बिस्तर पे नहीं है, अल्लाह एहतमाम कर रहे हैं? अल्लाह तकैया करे तो जायज कर रहे हैं और किया आपने? अल्लाह का ना, अल्लाह का काम ही कुछ और है। मैंने बहुत जहमत दी आपको तमहीदी बयान के अंदर, एक जुमला कहता हूं आगे बढ़ रहा हूं। अजीजों, इंतहाई मोहतरम सुनने वालों से मुखातिब हूं, मजलिस का उन्वान भी बहुत ही जरूरी उन्वान है। अल्लाह के कामों में और बंदों के कामों में यह फर्क है, जब बंदे काम करते हैं तो अबतर हो जाता है, जब अल्लाह काम करता है तो कौसर हो जाता है। अल्लाह का काम खैर ही खैर है। इन्ना अतैना कल कौसर, हमने ऐ मेरे हबीब आपको खैर ही खैर फातिमा जहरा अता कर दी। फसल ले रब्बे का वनहर, अपने रब का शुक्रिया नमाज की सूरत में अदा करो, बड़ी कुर्बानी दो, नहर की कुर्बानी दो, तुम्हारा दुश्मनी बेनामो निशान रहेगा। कुरान में सिर्फ दो सूरे हैं जो तीन आयतों पर मुश्तमिल हैं। सबसे छोटा सूरा कुरान का सूरे कौसर जी, मगर ये किसने कह दिया जो छोटा दिखाई दे वो छोटा हो? ये जिस जगह हम बैठे हैं ना, ये ऐनक बदलने की जगह है, ये मजलिस आजाद दीद बदलने की जगह है। यहां वो दिखाया जाता है जो हकीकत हो, यहां बैठने वाला साहिब बसारत नहीं साहिब बसीरत होता है। ये किसने कहा है कि जो तुम्हें छोटा दिखाई दे उसे छोटा मानो, जो तुम्हें लंबा चौड़ा दिखाई दे उसे बड़ा मानो? महंगे कपड़े पहनने वाला अमीर आदमी नहीं होता,
बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कलफ के कपड़े पहन के टेढ़े टेढ़े चल रहे होते हैं। बहुत से लोगों के कपड़ों में कलफ होता है, कुछ लोगों की गर्दनों में कलफ होता है। इस मजलिस में बैठने वाले वो लोग हैं कि जिनके यहां तकब्बुर नहीं होता। आजादार और मुतकब्बिर एक जगह जमा नहीं होते। जो मजलिस में आता है वो मुतकब्बिर नहीं होता, जो मजलिस में नहीं आता उसका तकब्बुर होता है, जो उसे रोक रहा होता है। ये फर्श हमें तकब्बुर मिटाने का एक बेहतरीन मश्क है। अल्लाह को पसंद नहीं है अलकेब्रो रिदाई, तकब्बुर मेरे कपड़े हैं। जिसने तकब्बुर इख्तियार किया उसने मेरे कपड़ों में हाथ डाला। अल्लाह को पसंद नहीं है तकब्बुर। कैसे मिटाएं ये तकब्बुर? मजलिस में आ जाओ और फरमा रहे, खबरदार, महंगे कपड़े से कोई आदमी महंगा नहीं होता, बड़ी गाड़ी से उतरने वाला बड़ा नहीं होता, ऊंचे मकान में रहने वाला बड़ा आदमी नहीं होता। कसौटियां बदलने की जरूरत है, दीद बदलने की जरूरत है। और जितना वकार मेरे मौला अली ने फकीरों को दिया है, जितना वकार और एतमाद मेरे मौला अली ने फकीरों को दिया है, किसी और के यहां इसका तसव्वुर नहीं है। इस बुनियाद पर फैसला नहीं होना कि किसके कपड़े महंगे हैं और किसके कपड़े फटे हुए हैं। नहीं, खबरदार, जिसके कपड़े महंगे हों उसका एहतराम ज्यादा ना करें, जिसके कालर फटे हुए हों उसकी बेहतरामी ना हो। अल्लाह ने अपने वलियों को फकीरों में छुपाया हुआ है। ख्याल करने की जरूरत है, एहतराम करने की जरूरत है। मगर क्या करें, हम जिस दुनिया में रह रहे हैं ये दुनिया धोखे की जगह है। दुनिया है ही धोखा जी। इस दुनिया में सबसे पहला तोहफा हमें जो मिला है वो है लिबास। अभी 5 मिनट पहले पैदा हुए थे, दुनिया में आए थे जी, नहला धोला कर जो सबसे पहली चीज पहनाई गई है, जो दी गई है दुनिया की, वो लिबास। लिबास अरबी जबान का लफ्ज है, लिबास अरबी जबान का लफ्ज है, इसका मतलब है धोखा। लिबास का एक मतलब है धोखा, लिबास यानी धोखा। महंगे कपड़े पहने में कोई आ रहा होता है ना, हम संभल के बैठते हैं, कोई बड़ा आदमी आ रहा है बेचारे फटे कपड़ों में, जिसकी पायचा उधड़ा हुआ हो, जिसकी जेब फटी हुई हो, जिसका कालर उधड़ा हुआ हो, जिसके बटन टूटे हुए हो, हम उसके सलाम का जवाब भी नहीं देते, तो धोखा हो रहा है या नहीं? भाई थोड़ा सा बोलिए, गर्दन हिला दीजिए। यानी हम कपड़ों की बुनियाद पर फैसले कर रहे हैं ना। महंगे कपड़े वाला आदमी हमें महंगा लग रहा है, फटे कपड़े वाला हमें फकीर हकीर लग रहा है, तो ये हम गलत फैसले कर रहे हैं ना। जो बड़ी गाड़ी से उतर रहा है हम कह रहे हैं बड़ा आदमी है। दुनिया की मुखालफत में मैं तकरीर नहीं कर रहा, ये जहन में रहे कि अल्लाह ने दुनिया मोमिन के लिए बनाई है, मोमिन को दुनिया के लिए नहीं बनाया। जितना इससे आप दूर भागेंगे इतना ये आपके करीब आएगी। गौर किया तो ये कसौटियां नहीं है, ये पैमाने नहीं है। हम जहां बैठे हुए यहां दीद बदली जाती है, हकीकत दिखाई जाती है। मैं एक जगह से गुजर रहा था, रास्ते में सांप बैठा हुआ था, थके हुए तो नहीं है मेरे, बढ़ते हुए कदम रुक गए, इसलिए कि मूजी था, मुझे नजर आ रहा था ये हमला करेगा, मारेगा, डसेगा, नुकसान पहुंचाएगा। खड़ा होकर सोचने लगा क्या करूं, कहां जाऊं, क्या करूं। दूर खड़े हुए लोगों ने देखकर कहा मौलाना को देखो बड़ी शुजात की बातें करते हैं, सांप से डर रहे हैं। अब मैं सोचने लगा इनके चढ़ाने में आऊं या अकलमंदी का सबूत दूं। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो चढ़ा के गायब भी हो जाते हैं। अभी मैं खड़ा हुआ यही सोच रहा था कि मैं क्या करूं, तो ये छोटा सा बच्चा मेरे पास आके खड़ा हुआ, कहने लगा मौलाना ये प्लास्टिक का है। वो जो सांप नजर आ रहा है वो बच्चा कहने लगा मौलाना ये प्लास्टिक का है। जैसे ही मुझे मालूम हुआ ना कि ये सांप प्लास्टिक का है, मैंने उसी पे पैर रखा और गुजर गया। मालूम यह हुआ जब हकायक रोशन हो जाते हैं तो इकदाम भी तब्दील हो जाते हैं। जुमला महसूस करेंगे, सारी दुनिया जिस यजीद से डर रही थी, हुसैन उसकी हकीकत को जानते थे। और कर रहे हैं, बस यहीं से मैं एक और गुरेज का जुमला लूं। अजीजानी ग्रामी, ये हमारा दुश्मन जो पाकिस्तान में आज मुंह छुपाए फिर रहा है। वैसे मैं पाकिस्तान में अपना दुश्मन किसी को मानने को तैयार नहीं हूं। ये जिन्होंने पाकिस्तान की दीवारें काली की ना तकफीरी नारों से, काफिर काफिर के नारों से जिन्होंने पाकिस्तान का माहौल खराब किया, ये हमारे दुश्मन नहीं है। ये बच्चा सवाल कर रहा था कि दो तरह के शिया रहते हैं, शिया दो तरह के नहीं होते, शिया दो तरह के नहीं होते। अजीजाने गिरामी, ये साजिश है MI6 वालों की,
कि मातमियों को नमाजियों से लड़ाओ। हो नहीं सकता कोई नमाजी हो और वो मातमी ना हो नहीं सकता कोई मातमी हो और वो नमाजी ना हो। नमाज तो हमें मातम की दावत देती है। गौर कर रहे हैं आप हजरात, ये कोई तकसीम नहीं है शियों के अंदर, ये MI6 का कारनामा है जो इस वक्त हमें दुनिया में नजर आ रहा है। गौर फरमा रहे हैं, पाकिस्तान में हमारा कोई दुश्मन नहीं है। कौन कहता है हम में इख्तलाफ है? इस बच्चे को जवाब दे रहा हूं, कौन कहता है हम में इख्तलाफ है? अभी जाकिर गजमफर अब्बास साहब थे, जैगम अब्बास साहब पढ़ रहे थे, मैंने इन्हें सुना या नहीं सुना? इन्होंने मुझसे तो इजाजत नहीं ली, लेकिन मैंने कहा कि जी और पढ़िए, मैं खुद एक जाकिर की औलाद हूं, मेरे सात पुश्तों में जाकिरीन चलते आ रहे हैं, मेरे वालिद अब भी जाकिर हैं, सिराइकी में भी पढ़ते हैं, पंजाबी में भी पढ़ते हैं, सिंधी में भी पढ़ते हैं, उर्दू के तो अदीब हैं वो। इन जाकिरीन का हम पर एहसान है, इन जाकिरीन का हम पर एहसान है। उस वक्त में तशय्यो के सफर को आगे बढ़ाया है, जिस वक्त में सफर आगे बढ़ाना मुश्किल था। कुछ पैसों के मामलात, कुछ मादी मामलात में अगर आप उनसे उलझ रहे हैं तो बैठकर बात करने की जरूरत है, तज़क्कुर देने की जरूरत है। इमाम हुसैन की मजलिस की आप न्याज क्या देंगे हमें जी? मुझे तय नहीं करना चाहिए, इसलिए कि मैंने अगर तय करके मजलिस के पैसे ले लिए तो मैं आखरत का सवाब अपना कम कर दूंगा। और ये पैसा कितने दिन चलता है भाई? मैं तो खुद मैं तजर्बा कर रहा हूं ना, बिन मांगे बड़े बड़े लिफाफे मिलते हैं, मगर ये देखो रुकता ही नहीं है, ये दूसरे दिन तीसरे दिन से ज्यादा चलता ही नहीं है पैसा। लिहाजा ये वाली उलझने नहीं, कौन कहता है हमारे दरमियान इख्तलाफ है? हमारे दरमियान इख्तलाफ नहीं। इसी मजमे में मैं दसियों लोगों को जानता हूं जो तहरीक जाफरिया शिया उलमा कौंसिल के लोग हैं, दसियों को देख रहा हूं कि जो मजलिस वहदत के लोग हैं, दसियों को देख रहा हूं जो ISO के लोग हैं, JSO के लोग हैं, संगतों के लोग हैं। चाचा बाली के साथ तो रात को मैंने सफर किया है जहाज में, जो शबाबुल मोमिनीन के मातमी दस्ते के बुजुर्ग हैं, मातमियों के पाकिस्तान में इस वक्त सरबराहों में से एक हैं जी, कराची से तशरीफ लाए हुए हैं, कितने ही मातमी और कितने ही मलंग और दुर्वेश यहां पर बैठे हुए हैं। और क्या कहते हैं इत्तेहाद? और किसे कहते हैं इत्तेहाद? यानी हम जिस पेज पर जमा हो जाते हैं वो है मजलिस हुसैन, हमारे इत्तेहाद का जरिया ये है। जुमला दे रहा हूं, एक शायर ने दो मिसरों में कहा, ये किसने कह, शायर कहता है दरे हुसैन पे मिलते हैं हर मिजाज के लोग, और कर रहे हैं दरे हुसैन पे मिलते हैं हर मिजाज के लोग, ये दोस्ती का वसीला है दुश्मनी का नहीं, ये जोड़ने की जगह है। और हम तो मजलिस करते भी इमाम बारगाह में, मस्जिद में तो मजलिस भी नहीं करते, थक तो नहीं रहे ना? पूरे दुनिया के शिया इमाम बारगाह अलहदा बनाते हैं, मस्जिद अलहदा बनाते हैं, क्यों? आपके पास पैसा ज्यादा है, आप मस्जिद में मजलिस क्यों नहीं करते? ये दूसरी इमारत आपने क्यों बनाई है? सब मदरसा बनाते हैं आप भी बनाते हैं, सब मस्जिद बनाते हैं आप भी बनाते हैं, आप इमाम बारगाह भी बनाते हैं, क्यों? पैसे ज्यादा है। उसकी एक इल्लत सुन लीजिए, अगर कोई आज ईसाई और हिंदू आकर मौलाना से कहे मुझे कुरान दीजिए, मैं कुरान पढ़कर समझूंगा फिर इस्लाम कबूल करूंगा, तो मौलाना कुरान देने को तैयार नहीं है। कल कयामत में अगर इस हिंदू ने अल्लाह की बारगाह में मुकदमा रख दिया, या अल्लाह मैं इस्लाम समझना चाहता था, मुसलमान ने कुरान नहीं दिया, कोई जवाब नहीं दे सकेगा, हम जवाब देंगे, हमने मस्जिद के साथ इमाम बारगाह बनाया ही इसलिए था, यह हुसैन का खेमा है, हर आने वाले हुर के लिए खुला रहना चाहे। हम तो यहां अहले सुन्नत को बुला रहे हैं, हम तो अगर कोई हिंदू हमारे साथ आके बैठ जाए तो हमें अजीज लगता है। मैं सिंध में मजालिस की ज्यादा नस्बतन ज्यादा रहती है पढ़ने के इत्तेफाक, अपने शहर से करीब होने की वजह से, सिंध का तो हिंदू भी आली मदद बोलता है,
सिंध के तो सुन्नी के घर पे भी अलम लगा हुआ है, ये किसने कह दिया कि हमारी है करबला? अब्बास जैदी के दो मिसरे सुना रहा हूं, ये किसने कह दिया कि हमारी है करबला? हक बात तुम कहो तो तुम्हारी है करबला। शिया इमाम हुसैन की आजादारी के मालिक नहीं है, जुमला दे रहा हूं आपको, शिया इमाम हुसैन की आजादारी के मालिक नहीं है, नौकर हैं, और नौकरों को अपनी औकात में रहना चाहिए, मालिक के मेहमानों का ख्याल करना चाहिए। जो इस दरवाजे पर आके बैठे वो हमारा है। मैं इस बच्चे का जवाब दे रहा हूं कि कहां इख्तलाफ है भाई, ये सब जुड़े बैठे हैं या नहीं? ये सलीके का इख्तलाफ तो बहन भाइयों में भी होता है, तवज्जो है, ये सलीके का इख्तलाफ तो बहन भाइयों में होता है, मियां बीवी में होता है, बाप बेटे में होता है, सलीके का इख्तलाफ और है, तरीके का इख्तलाफ और है। दुनिया में कोई शिया नहीं मिलेगा जो अली वलीअल्लाह को ना मानता हो, और कर रहे हैं आप हजरात, तरीके का इख्तलाफ नहीं है, सलीके का इख्तलाफ है, और कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में हमारा कोई दुश्मन नहीं है, जिन्होंने दीवारें काली की, जिन्होंने सऊदी अरब के पैसे से पाकिस्तान में फसाद फैलाया, मैं तो कहता हूं सऊदी अरब ये छोटे बेवकूफ हैं, वो बड़ा बेवकूफ है जी, और इतना भी तय है जो अहले बैत से दूर होता है उसके पास अकल नहीं होती, उसके पास समझ नहीं होती, उसके पास शऊर नहीं होता, मुसलसल गलतियों पर गलतियां बढ़ रही हैं इनकी। पाकिस्तान में इन्होंने इतनी गलतियां की हैं, कितना करोड़ों अरबों रुपया पाकिस्तान में इन्होंने तकफीरियत के लिए लगाया, पाकिस्तान की दीवारों को काला कर दिया। बताइए वो जो खैरपुर का एक दहशतगर्द जो प्लॉट के झगड़े में मारा गया और आज मनो मट्टी के नीचे कीड़ों और मकोड़ों की गजा बना हुआ है, उसकी दसियों क्लिप मौजूद है सोशल मीडिया पर, वो कहता था कि मैं जब तक जुलूस बंद नहीं करवाऊंगा चैन से नहीं बैठूंगा, मजलिस जब तक बंद नहीं करवाऊंगा, मातम रोडों और शाहराहों से बंद नहीं करवाऊंगा उस वक्त तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। वो मनो मट्टी के नीचे जानवरों की गजा बना हुआ है और हम आज भी मजलिस चौक पर कर रहे हैं। बहुत बेवकूफ है, बहुत बड़े बेवकूफ हैं। और अच्छा, इसमें भी कोई खुशी की बात नहीं है, दुश्मन को समझदार होना चाहिए। हमारा दुश्मन बेवकूफ है इसमें खुश नहीं होना चाहिए, हमारा दुश्मन बेवकूफ है इसमें खुश नहीं होना चाहिए, दुश्मन को समझदार होना चाहिए। इतना बड़ा बेवकूफ है, ये पैसा कहां से आया? 1924 कादियानियत, वहाबियत और बहाइयत, इन तीनों की तारीख पैदाइश भी बता रहा हूं और इनका मैटरनिटी होम भी बता रहा हूं आप, और कर रहे हैं। ये तीनों 1924 की पैदावार है। बर्तानिया के सिफारतखाने ने कादियानियों को बनाया, बर्तानिया के सिफारतखाने बहाइयों को बनाया, बर्तानिया के सिफारतखाने ने किसको? वहाबियों को बनाया। वहाबियों को बनाया अरब दुनिया के लिए, कादियानियों को बनाया बर्रे सगीर के लिए, बहाइयों को बनाया फारसी जबान वालों के लिए, मुसलमानों में इफ्तराक डालने के लिए। इनकी तारीख पैदाइश है 1924। बहाई इस वक्त कम होते होते 15-20% रह गए। कादियानियों का पाकिस्तान के अंदर वो कैफियत नहीं रही, अब ये ज्यादातर लंदन में और ऑस्ट्रेलिया में और इन ममालिक के अंदर इनके इदारे हैं। वहाबियत इसलिए फैली कि इनके पास सऊदी अरब का पैसा था, तेल का पैसा था, इन्होंने बहुत पैसा खर्च किया दुनिया भर के अंदर अपने नजरियात को आगे बढ़ाने के लिए। 1924 में सबसे पहला जुर्म इनका 8 शव्वाल जन्नतुल बकी का इन्हदाम, फिर ये गए जन्नतुल मुअल्ला मक्कतुल मुकर्रमा में, इन्होंने जनाब खतीजा जनाब अबू तालिब के मजारों को गिराया, फिर ये गए करबला में, इन्होंने करबला पे चढ़ाई की, मेरे मौला इमाम हुसैन के रोजे को इन्होंने मुतासिर किया और 6000 जायरीन को शहीद किया, 600 नहीं, 6000 इमाम हुसैन के जायरीन करबला में 1924 में आले सऊद की वजह से इनके कहने पर, इनके हुक्म पर, इनके लश्कर से शहीद हुए।
برے صغیر کے اندر تحریک خلافت کا آغاز ہوا۔ سن لیجئے دو چار جملے تاریخ کے۔ برے صغیر کے اندر تحریک خلافت کا آغاز ہوا، مولانا محمد علی جوہر، سید محمد دہلوی جی، جناب جارچیوی، مولانا جارچیوی صاحب، بزرگ علماء شیعہ اور علماء اہل سنت نے تحریک خلافت بنائی۔ وائسرائے سے جا کے لندن میں ملے، سعودی عرب کی شکایت کی، تحریک چلی، لیکن وہاں پیسہ بہت تھا۔ اور آپ تو جانتے ہیں کہ کربلا میں بھی حسین کو دو چیزوں نے قتل کروایا ہے، یا حب دنیا نے یا بغض علی نے۔ شام والے بغض علی کی بیماری میں مبتلا تھے، کوفے والے حب دنیا کی بیماری میں مبتلا۔ یہ دو چیزیں حسین قتل کروا دیتی ہیں، یہ دو چیزیں، حب دنیا، پیسہ، پیسہ، دولت، یہ بہت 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 بڑے بڑے جرم کروا دیتا ہے یہ پیسہ۔ لہذا پوری دنیا میں انہوں نے اپنے عقائد کے پرچار کے لیے جو ظلم کیا وہ آپ کے پیش نظر ہے۔ پاکستان کا آئی ایس آئی کا سربراہ جو مرحوم ہو چکا، اس نے ٹی وی پہ کہا، ریکارڈ موجود ہے، کہ یہ جماعت، تکفیری جماعت، یہ ہم نے بنائی تھی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ایران کے انقلاب کو روکنے کے لیے جماعت بنائی۔ ایران کا انقلاب کیا تھا؟ علی ولی اللہ کی صداؤں کا پھیلنا، اہل بیت کی تعلیمات کی تشریح و تفسیر۔ غور فرما رہے، پیسہ بہت خرچ کیا گیا، لیکن عزیزوں میں عرض کروں کہ ہمارے ہاں پاکستان کے اندر جو تکفیریوں نے کام کیا وہ پیسہ ان کا ضائع گیا۔ میں جملہ کہہ رہا ہوں، پاکستان میں ہمارا دشمن بے وقوف ہے، جس کی دلیل یہ ہے کہ وہ ہمارے بدن کو مارتا ہے، ہم اس کے نظریے کو مارتے ہیں۔ خبردار، بدن کا مقابلہ بدن سے کریں گے تو پھر ہم اللہ کی سنت سے ہٹ جائیں گے۔ اللہ نے کیا رکھا ہے؟ ہاتھیوں کے مقابلے ہاتھی نہیں بھیجے۔ ہم اسلحہ نہیں اٹھائیں گے تمہیں مارنے کے لیے، بے وقوف نہیں ہیں ہم تمہیں قتل کرنے کے لیے اسلحہ نہیں اٹھائیں گے، اس لیے کہ بدن مرے گا بدن کے مارنے پر۔ تم ہمارے بدن مارتے رہو، ہم علی ولی اللہ کی صداؤں کو بڑھائیں گے، ہم مجلسیں بڑھائیں گے، ہم ماتم بڑھائیں گے، ہم جلوس بڑھائیں گے۔ چار سال پہلے سندھ میں جب علم کی توہین ہوئی، انہی لوگوں نے بہت زیادہ علم کی توہین کرنا شروع کی، ہم نے سہمن شریف میں قلندر کے مزار پر ایک جلسے کے اندر یہ اعلان کیا، پالیسی بیان، ہم نے کہا جن گھروں پہ علم نہیں لگے ہوئے اب وہ بھی گھر پہ علم لگائیں، اس لیے کہ ہم بھی دیکھتے ہیں کہ ان میں دم زیادہ ہے یا ہم میں طاقت زیادہ ہے۔ ہمارا دشمن بے وقوف ہے، وہ ہمیں مار کر مسترب ہے، ہم مر کر مطمئن ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ بستر پر ریڑیاں رگڑ رگڑ کے مر جانا بھی ایک موت اور حقیقت ہے، لیکن بہتر نہیں ہے کہ کالے کپڑوں میں دم نکلے؟ بہتر نہیں ہے کہ علم اٹھائے ہوئے دم نکلے، ماتم کرتے ہوئے دم نکلے؟ نہیں عزیزان گرامی، آٹھ شوال ہماری غیرت کا مسئلہ ہے۔ آٹھ شوال سیدہ سے ہم شرمندہ ہیں، چار چار اماموں سے ہم شرمندہ ہیں۔ اپنی شرمندگی کا اعلان ہے یہ مجلس۔ ہم رو کر، ماتم کر کے، گریا کر کے، اپنے غم کا اظہار کر کے بی بی سے معافی مانگ رہے ہیں۔ بی بی، یہ اتنا بڑا مجمع جب یہاں ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر بیٹھ کر آپ کے منہدم مزار پہ رو سکتا ہے، تو یہ منتظر ہے کہ کب منتظر آئے اور وہ مزار دوبارہ تعمیر ہو۔ میرے بزرگ تشریف فرمائے، انہیں زیادہ انتظار نہ کرواؤں، مصائب کے حوالے سے ان کا نظیر نہیں ہے، ان سے استفادہ ہوگا۔ بی بی، ہم آپ سے شرمندہ ہیں، میں جنت البقیع میں حضرت ام البنین کی قبر پہ کھڑا تھا، بی بی کو سلام کر رہا تھا، جنت البقیع کے مین دروازے سے لبنانیوں کا ماتمی دستہ اندر آیا، جو نوحہ پڑھتے ہوئے آ رہے تھے، اور ان کے نوحے کا مصرعہ یہ تھا کہ اے مادر عباس، تمہاری قبر تو مل گئی، اجرکم اللہ۔ ہمیں مادر حسین کی قبر کا پتہ بتاؤ،
फातिमा जहरा कहाँ दफन है? आज मदीना मुनव्वरा में बड़ी बड़ी इमारतों में रोशनियां झिल मिलाता हुआ मदीना, लेकिन चार इमामों की कब्रों पे चिराग नहीं जलता। मैं आप रोने वालों से कहूंगा, जब आप अपने कभी किसी अजीज की कब्र पे चिराग जलाएं ना, तो उस चिराग के साथ एक और चिराग बिनामे इमाम जाफर सादिक जलाया करें, एक और चिराग बिनामे इमाम हसन मुश्तबा जलाया करें, एक और चिराग बिनामे इमाम जैनुल आबदीन, बिनामे इमाम बाकिर, और चिरागों में एक बड़ा चिराग बिनामे फातिमा जलाया करें। ये मशक अगर हमारे यहां जारी रहे तो एक जज्बा है, एक बीबी से मोहब्बत का इजहार है। मजहूलतुन कदरुहा व मजहूलतुन कब्रुहा। सैयदा की कैफियत यह है कि आपकी कदर भी मजहूला, आपकी कब्र भी मजहूला। कहां जाकर देखें, कहां ढूंढें? जन्नतुल बकी में बीबी को सलाम करें, मेहराब और मिंबर के दरमियान करें, हुजरे पैगंबर पे जाके सलाम करें? जी कहां है सैयदा? सैयदा का मजार रहने नहीं दिया। मैं जन्नतुल बकी के दरवाजे से नबी को सलाम कर रहा था, मैंने कहा या रसूलल्लाह, मैं आपकी बेटी की कब्र ढूंढ रहा हूं, मगर सैयदा की कब्र हमें नहीं मिल रही। इन जालिमों ने अल्लाह अकबर, आप रो रहे हैं, आप गिरिया कर रहे हैं, इन जालिमों ने इनके जनाजों के साथ क्या किया है? पंजतन की वजह से दुनिया बनी है ना, ये तो सुन्नी शिया सब कहते हैं ना, बेदम यही तो पांच है मकसूद कायनात, खैरुन्निसा हसन हुसैन मुस्तफा अली, ये पांच की वजह से ही कायनात बनी है ना। पंजतन के जनाजों के हाल सुनेंगे आप? नबी के जनाजे में 11 आदमी हैं। मैं कहता हूं यही रोने को काफी है कि जिनके जनाजे पर 11 आदमी हो, लाखों मुसलमान थे, कहां गए? जब मौला अली ने नबी का जनाजा दफना दिया ना, तो उम्मत ने एतराज किया कि अहले बैत ने हमें जनाजे में नहीं बुलाया। इस घराने में दूसरा जनाजा है 95 दिन के बाद जनाबे जहरा का, सुनेंगे कितने लोग हैं? 4 आदमी है जहरा के जनाजे में। मेरा अगर कोई अजीज मर जाए, हमारा कोई रिश्तेदार मर जाए, तो हमारे अजीज के जनाजे में हजारों लोग शरीक होते हैं। कायनात का असली वजूद नबी का वजूद, 11 आदमी है। सैयदा कायनात का असली वजूद, 4 आदमी है। उम्मत का एतराज हुआ कि हमें जनाजे में अहले बैत नहीं बुलाते, इस घराने का तीसरा जनाजा मौला अली का जनाजा है, 2 आदमी है। अल्लाह अकबर, मजलूमियत अली तो देखिए। अहले सुन्नत कहते हैं 2 लोगों ने जनाजा उठाया, एक हसन एक हुसैन। अली के जनाजे में तीसरा आदमी नहीं था सुन्नियों के मुताबिक, हमारे भाइयों के मुताबिक ये तीसरा जनाजा है। एतराज हुआ, उम्मत को नहीं बुलाया अहले बैत ने जनाजों में, ये तीसरा नहीं, ये चौथा जनाजा था जो पहली मर्तबा उम्मत के कांधों पे दिया। इमाम हसन का जनाजा है ना, तीर मार के जनाजा वापस भेज दिया। तुम्हें तो बड़ा शौक था जनाजा उठाने का, तुमने तीर मार दिए। और पांचवें जनाजे का हाल सुनेंगे, घोड़े दौड़ा दिए हुसैन पर, बहन पहचान नहीं पाई कि मेरा भाई है। जब आई है ना इमाम हुसैन के लाशे पर, तो एक ही जुमला का, आंत अखी ज़ैनब, क्या तुम ही ज़ैनब के भाई हुसैन हो? मेरे मौला की पसलियां कमर से बाहर निकल रही थी, ये हालत थी हुसैन के बदन की। लाशे के अगर चक्कर काटी है, काटे हैं जनाबे ज़ैनब ने। इमाम सज्जाद ने पूछा, फूफी अम्मा क्या देख रही है? फरमान लगी, सालिम जगह ढूंढ रही हूं जहां बोसा ले सकूं। हुसैन के बदन पे ज़ैनब को सालिम जगह दिखाई ना दी, कटी हुई रगों पर लब रख दिए, बोसा लेके मदीने की तरफ रुख किया। नाना ये आपका हुसैन है? आपने गिरिया कर लिया और उसके बाद बैठ गई जनाबे ज़ैनब इमाम हुसैन के बराबर में। इतना रोई कि इमाम सज्जाद को एहसास हुआ कि कहीं फूफी क्या की रूह परवाज न कर जाए। आगे बढ़ के कहा, फूफी अम्मा अंत आलिमतुन गैर मुअल्लिमा, हौसला कीजिए, सब्र कीजिए। फरमाने लगी, ज़ैनुल आबिदीन देख रहे हो, मेरे भाई के बदन पे कपड़ा नहीं है,
थकेंगे नहीं अजादारों, मैं आखिरी जुमले कह रहा हूं, मेरे भाई के बदन पे कपड़ा नहीं है, हुसैन के बदन पे धूप आ गई है, मेरे सर पे चादर नहीं है। ए ज़ैनुल आबिदीन, मैं कमसिन थी, छोटी थी, अपने घर के सहन में सो रही थी, कुछ देर के बाद मेरी आंख खुली तो मैंने देखा सारे सहन में धूप आ गई है मगर मेरे ऊपर साया है। तो मुझे ताज्जुब हुआ ये साया कैसा है, जब मैंने पहलू बदल के देखा तो यही भाई था जो चादर पकड़े खड़ा था कि कहीं ज़ैनब पर धूप ना आ जाए। अब बताओ ये ज़ैनब कहां जाए, हुसैन के बदन पर धूप आ गई। अल्लाह लअनतुल्लाह अला कौमिज़ ज़ालिमीन फसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू।